आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे पोको F1 की। तो ये रहा हमारा पैक। ये मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया है, पोको F1 पूरा सील्ड है। तो मैं इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं आज। सबसे पहले तो निकालिए फ़ोन, इधर से कुछ बिल। ये जस्ट अभी लॉन्च हुआ है ये फ़ोन, सरप्राइजिंगली बहुत ही कम प्राइस पे, स्नैपड्रैगन 845 प्रोसेसर पे। तो ये रहा हमारा पोको फ़ोन और बाय Xiaomi लिखा है। यहाँ पे है पोको F1 स्टील ब्लू कलर में मंगाया है और पीछे लिखा है स्नैपड्रैगन 845 प्रोसेसर, लिक्विड कूलिंग सिस्टम, AI ड्यूल कैमरा, 4000 mAh की बैटरी, 6GB वेरिएंट है, 64GB वाला। ये आपको 21,000 के आसपास का पड़ेगा। मैंने डिस्काउंट में लिया, 1000 रुपये डिस्काउंट है HDFC कार्ड के ऊपर, तो आपको 1000 रुपये और डिस्काउंट मिल जाएगा। मेड इन इंडिया। तो इसकी पॉलिथीन उतारते हैं। फिर भी एक सील है, इस सील को भी काटना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो फ़ोन खुलेगा नहीं। चलो, तो ये है और इसको कुछ इनके इसमें है केस। ये फ़ोन के लिए, ताकि बैग पे कुछ होना। और यहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं, इनके पेपर वर्क। फ़ोन को भी रखते हैं साइड में। ये रहा इसका चार्जर। कंपनी बोलती है ये क्विक चार्ज है। इसका आउटपुट है 5 वोल्ट, 3 एम्पियर, 9 वोल्ट, 2 एम्पियर पे और 12 वोल्ट, 1.5 एम्पियर पे। ये इसकी केबल, ये टाइप सी केबल है, टाइप सी केबल है। इसके अंदर है एक सिम इजेक्टर टूल, देख सकते हैं आप। देखते हैं फ़ोन को। स्नैपड्रैगन 845 पूरी सेम चीज़ें लिखी हुई हैं। बैक पे है, ये कैमरा को सेटअप करा हुआ है, ड्यूल कैमरा है और ये LED फ्लैश, फिंगरप्रिंट स्कैनर, पोको की ब्रांडिंग बाय Xiaomi। ऊपर है 3.5mm का जैक, ये रहा सिम ट्रे और यहाँ पे है वॉल्यूम रॉकर्स और लॉकर पावर की। जस्ट सेकेंड मी UI 9 है इसमें। चलो मैं इसको सेटअप कर लेता हूँ जल्दी से। मैंने कर दिया है सेटअप। अब यह है इसका मेन्यू, ऐप ड्रॉर सब है इसके अंदर। और इसका सर्च फॉर ऐप्स नीचे है यहाँ पे, जो कि ईजी रहता है क्योंकि यहाँ तक पहुँचना तो थोड़ा डिफ़िकल्ट रहता है। और इसकी सेटिंग्स में जाके देखते हैं एक बार। मेरा अबाउट फ़ोन में आप देख सकते हैं यहाँ पे कि यहाँ आपको मिल रहा है एंड्रॉयड वर्जन 8.1.0, पोको फ़ोन, पोको F1, MIUI ग्लोब ऑक्टा कोर, मैक्स 2.8 GHz, 6GB रैम। इस 64GB में से हमें मिला 54GB मिला है इंटरनल। और एंड्रॉयड वर्जन है ओरियो। तो बाकी तो मुझे अभी तक तो बहुत स्मूथ लग रहा है फ़ोन। बाकी मैं इसमें गेम्स डाल के, इसमें और चीज़ें डाल के चेक करता हूँ कि कैसा चल रहा है फ़ोन, फास्ट है नहीं है, कैसा है। बाकी इसमें प्री इंस्टॉल्ड ऐप्स तो बहुत हैं। पावर पॉइंट भी डाला हुआ है, अमेज़ॉन भी डाला हुआ है, फ्लिपकार्ट ही नहीं डाला हुआ, बल्कि फ्लिपकार्ट से लिया है मैंने, फ्लिपकार्ट ही नहीं डाला। चलो कोई बात नहीं है। गैलरी है इसमें प्री इंस्टॉल, चलो ये अच्छी बात है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, सिक्योरिटी, ये सब है इसमें। बाकी मैं दूसरी वीडियो बनाऊंगा, उसके अंदर इसकी स्पीड टेस्ट करूंगा कि कैसे चल रहा है ये फ़ोन। तो मैं कैमरा चेक करता हूँ इसमें। ओके, AI कैमरा,
अगर आपको दिख रहा हो ठीक से तो यहाँ पे जो बैकग्राउंड में कर्टेंस है वो थोड़े रेडिश हैं, लेकिन इसको खोलते ही थोड़ा येलोविश से आ रहा है, येलोविश ऑरेंजिश थोड़ा ऐसे आ रहा है। अगर मैं कैमरा फ्रंट कैमरा खोलूँ तो अगर इसमें भी मैं चेक करूँ तो ये होगी फ्रंट कैमरा से फ़ोटो, और एक बैक कैमरा से भी फ़ोटो ले लेते हैं। और अब एक पोर्ट्रेट मोड पर लेते हैं। चलो फ़ोटोज़ चेक करते हैं। ये मैंने पोर्ट्रेट मोड से लिया बैक कैमरा के। लाइट कम होते हुए भी क्लैरिटी का कोई जवाब नहीं। नेक्स्ट फ़ोटो देखें। ये नॉर्मल मोड में बैक कैमरा की फ़ोटो है। वाह यार, नॉर्मल फ़ोटो। और ये पीछे थोड़ा फ़ैन भी आ रहा है सही। ये कुछ इंडोर फोटोज़ हैं फ्रंट कैमरा से आर्टिफिशियल लाइटनिंग में, और ये बैक कैमरा से पोर्ट्रेट मोड पे लिए फ़ोटोज़। और मैं अपने ये फ़ोन से रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अब बाकी ढूंढते हैं इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर, तो मैंने लगा दिया है, एक बार वो भी दिखा देता हूँ। ये लॉक्ड है और ये मैं कर रहा हूँ अनलॉक। ये लॉक है, ये अनलॉक कर रहा हूँ मैं। लॉक है अभी तक, अनलॉक। एक सेकंड भी नहीं ले रहा। फेस डिटेक्शन कैसा है के लिए हमें जाना पड़ेगा लॉक स्क्रीन एंड पासवर्ड, ऐड फेस डाटा। देखते हैं इसका जादू। अरे मैंने तो अभी फेस दिखाया ही नहीं। अब मैं देख नहीं रहा हूँ इसकी तरफ। लॉक खोलते ही 1 2 3। अब मैं इसी की तरफ देख रहा हूँ, इसी की तरफ देख रहा हूँ। मतलब लॉक स्क्रीन भी नहीं आ रही है।